रोटी सोटी की नई पेशकश अब एक नए अंदाज में आपके शहर में रूफटॉप रोटी सोटी, अशोका कॉम्प्लेक्स, राजकुमारगंज, दरभंगा। एक बार जरूर पधारे। हमारा संपर्क नंबर है 8084286455 और 8298542000। Winnie cakes and more, Kathalwari, Darbhanga आपके शहर में देता है 100% eggless cake, patties, cookies, pizza, burger के साथ इवेंट ऑर्डर और 3 किलोमीटर तक की फ्री होम डिलीवरी। एक बार जरूर संपर्क करें। हमारा मोबाइल नंबर है 8340415550। दरभंगा के श्यामा मंदिर परिसर में मां श्यामा के दरबार में क्योटी के विधायक ने जारी किया ये गिरी नंदनी का वीडियो। रविवार को नृत्य के माध्यम से मिथिला की धरोहर, संस्कृति और गौरवशाली परंपराओं को सहेजने के कृत संकल्पित सृष्टि फाउंडेशन के छात्र छात्राओं ने शक्ति की उपासना की महिमा का बखान करते हुए मां श्यामा के दरबार में ये गिरी नंदनी पर ओडिसी नृत्य की शैली में मिथिला की पारंपरिक भाव को प्रदर्शित करने का प्रयास किया है। अतुल खंडेलवाल के निर्देशन में इस नई प्रस्तुति में भारतीय संस्कृति और युवा पीढ़ी की पसंद दोनों को एक साथ जोड़ने का प्रयास इस वीडियो के माध्यम से किया गया। रविवार को आम लोगों के लिए वीडियो जारी करते हुए क्योटी के विधायक मुरारी मोहन झा ने कहा है कि इस वीडियो के माध्यम से आज के युवा पीढ़ी को अध्यात्म एवं दरभंगा की गौरवशाली परंपरा से जोड़ने का प्रयास अत्यंत सराहनीय है। वहीं मौके पर सृष्टि फाउंडेशन के संस्थापक व वरिष्ठ ओडिसी नर्तक जयप्रकाश पाठक भी मौजूद थे। इसके अलावा मौजूद सभी कलाकारों को भी सम्मानित किया गया। तो वहीं इस वीडियो में मां दुर्गा के रूप में अदिति अतुल ने सभी को अचंभित किया, तो मां दुर्गा की वंदना रैप शैली में कृष्णा अतुल ने अपना उत्कृष्ट प्रस्तुति दी। इस वीडियो के माध्यम से हिप हॉप और शास्त्र शास्त्र कला का मिश्रण करके मैं यही बताना चाहता हूँ कि हमारे दरभंगा शहर में बहुत कुछ है और यहाँ के सबसे, जैसे अभी नवरात्रा चल रहा है, तो उस समय श्यामा माई के ऊपर ये मेरी प्रस्तुति है, जो आप सभी को पसंद आई, क्योंकि जो अभी युवा पसंद करते हैं, हिप हॉप, रैप जिसको कहते हैं और उसी के साथ शास्त्र संगीत में बहुत बढ़िया एक मिलाप किया गया है। धन्यवाद। सृष्टि फाउंडेशन के द्वारा यह कार्यक्रम आयोजित किया गया है और बच्चों ने जो श्यामा माई के ऊपर जो अपना कैसेट बनाया है, उसका आज हम लोग विधिवत उसका उद्घाटन किए हैं। मैं बच्चों को, सभी बच्चों को आशीर्वाद देता हूँ। मैं माँ श्यामा के प्रार्थना करता हूँ कि इन बच्चों को आशीर्वाद दे और बच्चे काफ़ी पढ़े लिखे। बच्चे जिस प्रकार से यह कैसेट मैंने देखा है, काफ़ी प्रशंसनीय है। इस प्रकार का प्रथम कैसेट यह दरभंगा जिला में देखने को मिला। जकर डायरेक्टर जयप्रकाश पाठक छथि। पाठक ओना नहि होइ छै, पढ़ै छै से होइ छै पाठक। एखन तक जे क्रियाकलाप करै छथि, सृष्टि फाउंडेशनमे पढ़ि कऽ तात्पर्य भेलै जे गुणवत्तापूर्ण से हिनकर सभटा कार्यक्रम होइ छै। अखन राष्ट्रीय स्तरके ई कलाकार भऽ गेला है। एक से एक अनेकानेक पुरस्कार हिनका भेटलैए जयप्रकाश पाठक जीके। एहि दुर्गा पूजाके अभ्यन्तरमे श्यामा माइ मन्दिरमे एकटा शूट केलनि सब श्यामा माइ पर आधारित तयगिरी नन्दिनी। ताहिमे जे प्रतिभागी बच्चा सब, सब बच्चाके आदरणीय मुरारी बाबू, माननीय विधायक जी ओकरा सबके अखन प्रशस्ति पत्र देलखिन हेँ, सम्मानित केलखिन हेँ और अशेष मंगल कामना व्यक्त करबाक लेल डॉक्टर श्रीपद त्रिपाठी, संस्कृत विश्वविद्यालय उपस्थित छथि। प्रवीण जी हमर विद्यापति सेवा संस्थानके मीडिया प्रभारी छथि। सब आदमी मिल कऽ हमरा लोकनि एहि संस्थाके प्रति, एहि बच्चाके प्रति अशेष मंगल कामना व्यक्त करै छियै जे भगवती हिनका सबके स्वस्थ रखथिन, सुदीर्घ जीवनक कामना करै छियै। जय भारत। जय श्यामा माई। मिथिलाञ्चलके ई धरती पर एहिसँ पैघ, एहिसँ सर्वोच्च, एहिसँ आस्थासँ जुड़ल हमरा नजरमे आओर भी जगह छै, भऽ सकल औरोके नजरमे, लेकिन हमरा हिनका प्रति बहुत श्रद्धा है। हम एते सालमे, पिछला कई सालसँ हर कार्यक्रम करैके बाद, शुरू करैसँ पहिले एहिठाम अबै छी, कार्यक्रमके समाप्त करैके बाद एतऽसँ जाइ छी, प्रणाम करै अबै छी, आशीर्वाद लेने। हमर पहिल वीडियो यूट्यूब पे पहिला साल हम बनेलियै 2020मे। ओकरो शुरुआत हम श्यामा माइके लेकर करने रहियै आओर एकरो शुरुआत हम श्यामा माइके थ्रू हम और पहिला बेर कर रहल छी। तऽ हमर सबके पूरा कोशिश है, अतुल भैया, पूरा कोशिश है कि श्यामा माइके केंद्रित करैत एहि गिरी नंदिनी पर वेस्टर्न, जकरा लोक कहै छै रैप। रैप एक्चुअली की छै? कविताके विस्तृत रूप कहै छै। तो इंडियन कल्चर आओर वेस्टर्न कल्चर दुनूके मिक्स कऽ कऽ केना युवा पीढ़ीके एगो मैसेज देल जाय, केना दुनूके मिक्स कऽ कऽ एगो चीज देखायल जाय, ई कोशिशके थ्रू हमसब एहिमे पूरा एकरा काज करलियै। ई काजके लेल, मतलब ई वीडियोके बनाबैके लेल हमरा सबसँ ज्यादा मदद अतुल मोबाइलके प्रोपराइटर अतुल खंडेवाल भैया, जे सबसँ ज्यादा हेल्प केलक। इनकर बौआ गुनगुन, जेकर नाम आदित्य छै सर्टिफिकेट, दुर्गा माँके रोल ओ करलकैए। बौआ रैप कृष्णा रैप गेलकैए। म्यूजिक कम्पोजर हमर टीमके सबसे मतलब सीनियर मोस्ट और बहुत जानकार आदमी रुपेश जी, ओ पूरा म्यूजिक करलखिन हँ। अंतरा बेचारी बहुत सुन्दर फीमेल वॉइस है। और हमर पूरा टीमके बच्चा, पूरा सृष्टिके हमर 7टा बच्चा, जाहिमे अहाँके सब बच्चा हमर बेस्ट बेस्ट परफॉर्मेंस केलकैए। हम पूरा ताकत लगा कऽ एकरा पूरा मेहनत से, पूरा हिम्मत से, बहुत श्यामा माइके कृपासँ आइ एकरा हम लॉन्च करल छी। अहाँ सब आदमी अपना अपना माध्यमसँ, अपना अपना सपोर्टसँ एकरा सपोर्ट करियौ। निश्चित रूपसँ एगो ई नया तरहके मैसेज जेतै हमरा समाजके बीच। बहुत बहुत धन्यवाद। क्या नाम हुआ? जय श्यामा, जय प्रकाश पाठक।